अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मोहम्मद उस्मान बशीर और आप देख रहे हैं डेली प्राइस आइडिया यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम 71 के बजट गेमिंग पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं जी। जो ऑर्डर किया हमें मंसूर अब्बास बलोच ने, इनका ताल्लुक जी फतेह जंग से है। फतेह जंग से इन्होंने ऑर्डर किया है। इनकी बिल्ड की जो प्राइस बनी है 71 के बनी है। इनका बजट जो है वो तकरीबन 65 के था, लेकिन जो इसमें चीजें थोड़ी सी इंक्रीज करके उन्होंने लगवाई तो उसकी वजह से 71 के में ये बिल्ड बनी है। इस बिल्ड में जो हमने चीजें यूज की हैं, जिस प्राइस पे यूज की हैं, मार्केट प्राइस भी उसकी बताएंगे और इन चीजों की प्राइस भी आपको बताएंगे ताकि आप लोग अपडेट रहें प्राइसेस के साथ, क्योंकि डॉलर की प्राइस थोड़ी सी हाई हो चुकी है, जिसकी वजह से हो सकता है कि रेट में थोड़ा सा फ्लक्चुएट आए, लेकिन हमारी प्राइसेस अभी भी वो है अल्हम्दुलिल्लाह कि हमने आप लोगों के लिए अभी भी वही प्राइसेस मेंटेन करके रखी है। इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि हम लोग जो है उन प्राइसेस को इंक्रीज करने की तरफ ना जाएं, लेकिन अगर करनी पड़ी मजबूरी है तो हम आपको पहले अपडेट करेंगे कि प्राइसेस में कितना इंक्रीज आ रहा है। इस वीडियो में आगे चलने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही के बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। और साथ हमारे जो फेसबुक का जो ग्रुप है उसको भी ज्वाइन करें, जीपीयू डीलिंग विद स्कूल से। उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, और वहां पे जाके उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। इंशाल्लाह वहां पे भी आपको अपडेट्स मिलती रहेंगी। अब चलते हैं जी इस वीडियो की तरफ। इस वीडियो में जो हम बिल्ड कर रहे हैं जी 71 के की बिल्ड कर रहे हैं मंसूर अब्बास बलोच के लिए। फतेह जंग से इनका ताल्लुक है। इसमें जो हमने प्रोडक्ट यूज किए हैं, जो बिल्ड में चीजें यूज की हैं, उनके बारे में आपको बताता चलो। तो सबसे पहले बात करूंगा जी i5 4 जनरेशन का ही इसमें प्रोसेसर लगा हुआ है। i5 4 जनरेशन का प्रोसेसर है, Q87 मदरबोर्ड है, 4 रैम स्लॉट में मदरबोर्ड है। तकरीबन मेरी काफी सारी वीडियोस हैं इस पे मैंने जिसमें बताया कि ये 4 रैम स्लॉट में मदरबोर्ड 12 GB तक का ग्राफिक कार्ड सपोर्ट कर सकते हैं और i7 4 जनरेशन तक इस पे आप प्रोसेसर लगा सकते हैं। 32 GB तक आप रैम अपग्रेड कर सकते हैं इसके ऊपर, और 6 हार्ड ड्राइव एक टाइम पे आप साटा की इसके साथ अटैच कर सकते हैं। इसमें भी 16 GB रैम हम यूज कर रहे हैं जी। 16 GB रैम है, इसके अंदर 1 to 8 GB SSD यूज कर रहे हैं। 16 GB रैम 1600 मेगाहर्ट्ज की हम रैम यूज कर रहे हैं। 4 GB की जार स्टिक यूज कर रहे हैं। 1 to 8 GB SSD एक्सआर के हम यूज कर रहे हैं। इसी तरह इसमें 1 TB हार्ड ड्राइव हम इसके साथ यूज करेंगे और 550 वाट की पावर सप्लाई इसके अंदर हम यूज करेंगे। 80+ और गेमिंग केस DK3 व्हाइट कलर में जो गेमिंग केस है वो इस बिल्ड के साथ हम जो है वो यूज कर रहे हैं। इसकी जो मार्केट प्राइस है प्रोडक्ट की वो भी बताऊंगा। इसके अंदर जो ग्राफिक कार्ड हम यूज कर रहे हैं उसके बारे में पहले आपको बताता चलूं कि इसके अंदर हम जो ग्राफिक कार्ड यूज कर रहे हैं XFX का RX 574 GB ग्राफिक कार्ड हम इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज कर रहे हैं। उसकी मार्केट प्राइस भी बताऊंगा और उसका जो है सारा बिल्ड का जो टोटल प्राइस बनती है मार्केट प्राइस और जो जिस प्राइस पे हमने दिया है वो प्राइस भी मैं बताऊंगा। अब चलते हैं जी इनकी प्राइसेस की तरफ। इसमें जो हम प्रोसेसर यूज कर रहे हैं i5 4 जनरेशन का, जिसकी मार्केट प्राइस जो है वो 9500 है, लेकिन हम इस बिल्ड के साथ जो है वो 9000 का यूज करके दे रहे हैं जी मंसूर अब्बास बलोच भाई को। मंसूर अब्बास बलोच ने भी बोला था कि डिलीवरी से पहले मेरी वीडियो लाजमी इस चैनल पे आनी चाहिए, तो हमने इसीलिए उनकी डिमांड से ये वीडियो अपने चैनल पे लेके आ रहे हैं। अगर आप भी अपनी किसी बिल्ड की वीडियो बनवाना चाहते हैं, हमारे चैनल पे लाना चाहते हैं, तो आप हमें ऑर्डर करें, हम इंशाल्लाह आपकी बिल्ड की वीडियो भी अपने चैनल पे लगाएंगे। हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह आप हमारा पिछला जो वीडियोस भी चेक कर सकते हैं, जो हमने लास्ट अपलोड की थी 1-2 दिन पहले स्टॉक की, जो डेली अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो ऑर्डर आ रहे होते हैं, कोई 20 से 25 ऑर्डर डेली होते हैं, जिसमें 8 से 10 बिल्डें भी होती हैं और अलग से ग्राफिक कार्ड का भी होता है। तो सारी बिल्ड्स को मैनेज करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, लेकिन अब हम कोशिश करेंगे कि जो भी बिल्ड होगी, जिसकी डिमांड होगी, हम सेम डे हम पहले एक वीडियो अपलोड करते थे, कोशिश करेंगे कि जितनी बिल्डें होगी हम उनको अपलोड करेंगे और उसके लिए हमने एक अलग से चैनल भी बना लिया अपना, जिसपे ये सारी डिटेल आया करेगी। इसी तरह हमने एक और चैनल बनाया अपना जिसपे हम बेंचमार्किंग और रिव्यूज वगैरह करते हैं प्रोडक्ट के, उसके बारे में भी आपको बताएंगे, डिटेल में बताएंगे। वहाँ पे ग्राफिक कार्ड के जो हमसे बेंचमार्किंग और उनके टेम्परेचर वगैरह के बारे में पूछते हैं, उनके FPS पूछते हैं, तो आप उस चैनल पे भी ग्राफिक कार्ड की डिटेल वगैरह चेक कर सकते हैं। बाकी प्राइस अपडेट जो है जो भी है वो आपको इसी डेली प्राइस आइडिया यूट्यूब चैनल पे मिलेगी। प्रोसेसर मैंने प्राइस आपको बता दिया जी। प्रोसेसर की प्राइस 9000 है। फिर Q87 मदरबोर्ड इसके साथ हम यूज कर रहे हैं Asus का 4 रैम स्लॉट में, जिसकी मार्केट प्राइस 7000 से 7500 है, लेकिन हम इस बिल्ड के साथ जो है वो 6500 में यूज कर रहे हैं। 16 GB हम रैम यूज कर रहे हैं, 4 GB की 4 स्टिक यूज कर रहे हैं।
मार्केट प्राइस उनकी तकरीबन 9000 तक बनती है, लेकिन हम 8000 में इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज कर रहे हैं। इसी तरह 128 GB SSD XR की हम इसके साथ यूज कर रहे हैं। 6.0 उसकी जो है पर सेकंड स्पीड है। उसकी जो मार्केट प्राइस है 3500 है, लेकिन हम 3000 में इस बिल्ड के साथ यूज करेंगे। इसी तरह 1 TB हार्ड ड्राइव यूज कर रहे हैं, इसकी मार्केट प्राइस 4500 है, लेकिन हम 4000 में इस बिल्ड के साथ इसको यूज करेंगे। इस तरह 550 वॉट की पावर सप्लाई जिसकी मार्केट प्राइस जो है वो 4000 है, लेकिन हम 3500 में इस बिल्ड के साथ यूज करेंगे। गेमिंग केस जो है वो DK3 गेमिंग केस है, जिसकी मार्केट प्राइस जो है वो आप चेक कर सकते हैं 9000 से 9500 है, लेकिन हम इस बिल्ड के साथ व्हाइट कलर में सेम प्राइस पे 8500 में इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज कर रहे हैं। अब लास्ट पे बात करेंगे ग्राफिक कार्ड की, जो इसके साथ हम ग्राफिक कार्ड यूज कर रहे हैं XFX RX 570 4GB 256 बिट। इसकी मार्केट प्राइस शायद आपको 30,000 तक भी मिले, लेकिन हम इस बिल्ड के साथ जो है नॉन माइंड ग्राफिक कार्ड विद वारंटी 1 मंथ हम 27,000 में इस बिल्ड के साथ यूज कर रहे हैं। इस तरह अगर आप इन कंपोनेंट की प्राइसेस को जो मार्केट प्राइसेस हैं उनको कैलकुलेट करेंगे तो ये हो सकता है कि आपकी बिल्ड जो है वो 80,000 तक बने, लेकिन हमने जो है ये मंसूर अब्बास क्लोथ जो भाई हैं इनको 71,000 में ये पूरी बिल्ड बना के दी है। अगर आप इस तरह की कोई बिल्ड बाय करना चाहते हैं या कोई ग्राफिक कार्ड बाय करना चाहते हो तो नीचे स्क्रीन पे हमारा नंबर शो हो रहा है, आप वहाँ पे जाकर भी हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सएप पे मैसेज भी कर सकते हैं। मैसेज अगर आपको रिप्लाई थोड़ा सा लेट आ रहा तो उसके लिए एडवांस में माजरत, क्योंकि हमारे पास बहुत सारी क्वेरीज होती हैं मैसेजेस की, तो सबको एंटरटेन करना होता है। तो मुझे दे फिर इजाजत लेने से पहले आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना और साथ ही के बेल के आइकन को भी प्रेस करना है ताकि आप तक हमारी अपडेट्स पहुंचती रहें। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज।